इस गुफगू का मकसद अपने जहनों की वसत और दिल में कुशादगी पैदा करदूद में ये बात जहन में रखी है कि पाँच लाइने हैं पाँच दायरे हैं जिन दायरों को हमें समझना होगा और बहुत मख्तसर अंदाज में बताऊँगा ये पाँच हदूद हैं और इन्हें अगर हमने समझ लिया तो आप यकीन करें कि हमारी ज़िंदा भी बड़ी आसान और ये जो हमारे दिलों में लोगों के हवाले से गलत फहमियाँ पैदा होती हैं और रंजिशें पैदा होती हैं वो भी एक आदमी ये कहे कि नहीं जो मैं ज़िंदगी भर तरीके से पढ़ कर आया हूँ बस वही ठीक है बाकी किसी ने अगर दूसरे तरीके से नमाज पढ़ी तो मैं अपने आस्ती ने चढ़ा लूँ कि नहीं युजुम मेरा तो इन्होंने मेरी नमाज ख़राब कर दी बसमिल्लर रहीम व मैत हद्ल फ़क़लम बादजमिल्लम शैत रजीम व मैत अद्ला फ्ला िमुन रबिशरली सदरी वसरली अमरी वाहल़म्मिलसानी यफ़ाहु कौली आज का जो प्रोग्राम है वो बहुत अहम प्रोग्राम है और इन शाह कोशिश करूँगा कि बहुत यानी सिम्प्लीफाई वे में चीज़ों को आपके सामने रखूँ ये जो दो आयात हैं उनका कुछ हिस्से मैंने आपके सामने पढ़े एक सूरह बकरा से सूरह तलाक से जिसमें अल्लाह सबान ये बता रहे हैं कि ये अल्लाह ताला की क़ायम की हुई हदूद हैं और इन हदूद को जो आदमी पास करता है या उनका ख़्याल नहीं करता वो हकीक़त में किसी का नुकसान नहीं करता बल्कि वो अपना अपने आप पर जुल्म करता है यानी दीन के ये जो चीज़ें आज इंशाल्लाह हम बात करेंगे उससे अंदाज़ा होगा कि दीन हमारा जो है ना बहुत हल्का है ये हम लोग हैं कि जिन्होंने दीन को बोझल बना दिया सबसे पहली बात तो ये जहन में हमें रखनी चाहिए कि हदूद क़ानून बनाने का इख्तियार सिर्फ़ अल्लाह सुबहाना है। इवन के अपने नबियों को भी उसने ये इख्तियार नहीं दिया क़ानून बनाने का अख्तियार सिर्फ़ अल्लाह को है तो ये जो गुफ्तगू आज मैं आपके साथ करूँगा अल्लाह की हदूद की ये असल में हमारे ईमान का हिस्सा है ये असल में तोहीद पर ईमान का हिस्सा है हर चीज़ का एक मुकाम है दीन के अंदर और उसकी कितनी अहमियत है इसका तयन भी अल्लाह सुबहाना ने किया है मैं किसी चीज़ की अहमियत को ज़्यादा नहीं कर सकता और किसी चीज़ की अहमियत को कम नहीं कर सकता ये अख्तियार भी अल्लाह ने अपने किसी नबी को नहीं दिया जहन में एक बात रखी है कि कानून साजी का अख्तियार सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह सुबहान तौक को है तो जिस चीज़ पर जितना जोर दिया गया है उस चीज़ की इतनी ही अहमियत है अगर हम उससे ज़्यादा उसकी अहमियत करेंगे तो इसका मतलब ये है कि हमने अल्लाह की हदूद से पास कर लिया हम इस गुफ्तु का मकसद अपने जहनों की वसत और दिल में कुशादगी पैदा करना है असल में हुआ यह है कि हम जब से ख़ुद हदूद को कायम करने का हमने अपने हाथ में इख्तियार ले लिया कौन सी चीज़ ज़्यादा अहम है कौन सी चीज़ कम अहम है आप देखेंगे आज की मेरी गुफ्तु के नतीजे में उसके नतीजे में हमारे अंदर यानी ये जो तफरकाबाजी हुई है ये जो ग्रुप बंदी हुई है मुसलमानों के अंदर ये सारी की सारी इसी बात का एंड रिज़ल्ट है कि जो हमने अल्लाह की हदूद की पासदारी नहीं की अल्लाह की हदूद में ये बात ध्यान में रखी है कि पाँच लाइने हैं पाँच दायरे हैं जिन दायरों को हमें समझना होगा और बहुत मख्तसर अंदाज में बताऊँगा ये पाँच हदूद हैं और इन्हें अगर हमने समझ लिया तो आप यकीन करें कि हमारी ज़िंदियाँ भी बड़ी आसान और ये जो हमारे दिलों में लोगों के हवाले से ग़लत फहमियाँ पैदा होती हैं और रंजिशें पैदा होती हैं वो भी ख़त्म पहली चीज़ ये बात समझ लीजिए कि दो हदूद हैं एक फ़र्ज़ है और एक सुन्नत है फ़र्ज़ फ़र्ज है फ़र्ज़ के ऊपर इंसान की अकाउंटेबिलिटी होगी फ़र्ज़ अगर किसी ने अदा नहीं किया वो गुनाह है उस पर उसकी सज़ा होगी सुन्नत का बहुत बड़ा मुकाम है यानी अगर कोई आदमी सुन्नत का इनकार करता है या सुन्नत की तोहन करता है वो तो काफिर हो गया वो तो इस्लाम के दायरे से ही निकल गया यानी ये सुनत हमारे यहाँ कहते हैं असल में अरब तो नफिल कहते हैं हर वो चीज़ जो फ़र्ज़ के अलावा है वो नफिल है ये नफिल ही है जो इंसान को तकवा से एहसान के दर्जे पर लेके जाती है ये नफिल ही है जिसके बारे में हदीस से है कि आदमी अल्लाह को सबसे ज़्यादा पसंदीदा चीज़ें फ़राइज हैं लेकिन अपनी नवाफिल के ज़रिए वो अल्लाह की कीबत हासिल करता है ये सारी मैं तमीद बांध रहा हूँ इसलिए कि मैं सुन्नत का इनकार नहीं कर रहा लेकिन मैं समझा रहा हूँ कि फ़र्ज़ में और सुन्नत में फ़र्क क्या है ये सुन्नत ही है कि जो इंसान को इतात कहते हैं किसी ने कितना जितना कहा आपने इतना कर दिया ये इतात है इतबा है मोहब्बत की अलामत कि आपसे ये कहा गया कि आपको सिर्फ फ़र्ज़ पढ़ना है लेकिन आपने कहा मैं तो नफिल भी पढ़ूँगा और मैं रात को भी जागूंगा और मैं ये नेक काम भी करूँगा यानी आप जो आपके लिए प्रिस्क्राइब किया गया आप उससे आगे बढ़कर लेकिन उसकी शर्त यह है कि वह नबी पाक से साबित हो वो चीज़ फ़र्ज़ और सुन्नत का फ़र्क अपने जहनों में हमेशा वाजे रखें सुन्नत कभी फ़र्ज़ नहीं बन सकती और इसीलिए हमारे यहाँ जो बड़े बड़े बुज़ुर्ग जिसमें अब्दुल्ला बिन मसूद जैसे जलील कदर भी शामिल हैं वो ये कहते थे कि अगर सुन्नत फ़र्ज़ की जगह हासिल कर ले तो उस सुन्नत को कभी कभी तर्क कर दिया करो मिसाल के तौर पर हज़रत अबू हुरैरा के दामाद हैं और कदर साहबी हैं वो फजर की सुन्नतों के बारे में कहते हैं फजर की सुन्नतें पढ़ना बहुत अफजल है और बहुत अहम है लेकिन ये फ़र्ज़ नहीं है सुन्नत के बारे में मैंने आपको बात समझाई है कि सुन्नत का तारिक जो है अगर उससे निकल जाए वो गुनागार नहीं होगा कयामत के दिन उससे पूछा नहीं जाएगा लेकिन अगर वो पढ़ता है सुन्नत को मुस्तहब भी कह लें आप हर वो अच्छा काम जो नबी वसल्लम ने किया उन लोगों को करने के लिए कहा फ़र्ज़ के अलावा वो सुन्नत है मुस्तहब है अच्छा काम है रिकमेंडेड है लेकिन वो फ़र्ज़ नहीं है उसके ऊपर अकाउंटेबिलिटी नहीं है कोई सजा नहीं hmm. दूसरी हदूद की दो टर्म्स हैं एक है हराम और एक है मकरूह हराम वो चीज है कि जिसको बिल्कुल एक्सप्लिसिटली दीन में मना किया गया सूद हराम है जिना हराम है शराब हराम है यानी एक्सप्लिसिटली मना किया गया और उसे करने वाला जो है वो गुनाहगार भी होता है और उसकी सजा भी है लेकिन एक चीज है मकरूह मकरू की तारीफ़ यह है कि उसे नापसंदीदा करार दिया गया लेकिन वो हराम नहीं है अगर कोई गलती से कर बैठे तो उस पर उसको कोई सज़ा नहीं है यानी उस पर उसकी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं होगी योम आखरत के ऊपर एक रिकमेंडेड मैंने बड़े बड़े उल्मा की डेफिनेशन पढ़ने की कोशिश की कि वो मकरू की तारीफ़ क्या करते हैं लेकिन बखुदा मकरू की तारीफ़ जो ए आई ने की वो सारे लोगों की डेफिनेशन के मुकाबले में ज़्यादा बेहतर डेफिनेशन थी डेफिनेशन ये है इज एन अरबिक टर्म कॉमनली यूज इन इस्लामिक जो इट रिफर्स टू एक्शंस बिहेवियर्स दैट आर डिसक्रेज और डिसलाइक्ड बट नॉट एक्सप्लिसिटली प्रोहिबिटेड इस्लामिक ला शरिया वायल एक्ट डज नॉट इनकर ए पेनल्टी यानी अगर कोई कर गुजरता है तो उस पर पे कोई पेनल्टी नहीं है इट इज कंसीडर्ड बेटर टू अवॉइड सच एक्शंस एज दे आर मक्रू इंगेजिंग इन एक्शंस माइट इंक्लूड मे डिट्रैक्ट फ्रॉम वंस स्पिरिचुअल वेलबींग और मॉरल इंटीग्रिटी यानी आपकी स्पिरिचुअल जो ग्रोथ है उस पर यह जो मॉरल आपका एक स्टेटस है उस पर उससे थोड़ा सा फर्क पड़ जाए लेकिन मकरू गुनाह नहीं है मकरू जो है वो ऐसी चीज नहीं है जिसे एक्सप्लिसिटली हराम तो ये हराम मिसाल के तौर पे मैं मकरू की आपको मिसाल दूँ खड़े होकर पानी पीना नापसंदीदा किया लेकिन हजरत अली ने हजरत आयशा ने और इबन अब्बास ने खड़े होकर पानी पिया हजरत अली के बारे में आता है उन्होंने कोफा की मस्जिद में ऐलान करके खड़े होकर पानी पिया कि लोगों ने इसको हराम बना लिया यह हराम नहीं है खड़े होकर पानी पीना पसंदीदा यह है कि आदमी बैठ कर पानी पिए ये मकर के दर्जे में आता है लेकिन हराम के दर्जे में नहीं आता खड़े होकर खाना खाना ये मकर है लेकिन हराम नहीं है यानी वो एक साहब बता रहे थे एक साहब शादी छोड़ के चले गए अपनी बहन के बच्चे की कि उन्होंने सबके लिए बैठ कर खाना खाने का इंतजाम क्यों नहीं किया ये सुन्नत के खिलाफ है तो जब बाद में किसी ने उनको समझाया कि खुदा के बंदे ये ना कोई हराम है ना ये उन चीज़ों में है कि जिनके बारे में नबी पाक वसल्लम ने मना किया हो एक्सप्लिसिटली ये कहा गया इंकरेज किया गया कि बैठ के इत्मीनान के साथ आदमी खाना खाए ये मकरूह है खड़े होकर पेशाब करना ये मकरू है हराम नहीं है नबी पाक वसल्लम के बारे में जो आता है ना एक मरतबा आपने खड़े होकर पेशाब किया साहबा ने उसको विटनेस किया बाद लोगों ने उसकी एक्सप्लेनेशन दी है कि वहाँ गंद पड़ा हुआ था उस गंद की वजह से आप वहाँ बैठ नहीं सकते थे इसलिए नबी करीम ने बहुत सारे काम वो किए जो आम आदमी को बताने के लिए किए कि ये चीज़ें अगर कोई करता है तो वो गुनाह नहीं है एक आदमी खड़े होकर पेशाब करता है लेकिन वो ऐसा इंतजाम करता है कि उस पिशाब की छीटों से अपने आप को बचा ले उसकी पाकिजगी मुतासर ना हो तो खड़े होकर पेशाब करना इट हराम नहीं है रोजे की हालत में नबी पाक पाकसर ने अपनी अजवाज को बोसा दिया आपने सब कुछ किया अपनी अजवाज के साथ सिवाए उनसे मुलाकात के मिलने के हजरत आयशा ने बाद में उसको रिवायत किया कोई साहब अपने आप को बड़ा साबित करने की कोशिश कर रहे थे नबी हज़ाशा ने कहा नबी पाक साहब ने खुद इसलिए कि लोगों को यह बात बताई जाए कि हराम क्या है और मक़रूह क्या है तो बात मेरी कुछ समझ में आ रही है आपके पांचवी हद है जिसे कहा जाता है मुबाह मुबाह में अब वो सारी चीजें आ जाती हैं कि जो इंसान को जिंदगी गुजारने के लिए जिनकी जरूरत होती है उसमें दीन ने कोई कानून नहीं बनाया आउटलाइन दे दी है कि यह आउटलाइन है ये हदूद है कि जिनको पास ना करना उसके अंदर रहकर तुम अपनी जिंदगी को जिस तरह से जाओ गुजारो कोई उसमें कोई पाबंदी नहीं है दीन तुम पर कोई जिंदगी को तंग नहीं करना चाहता तुम्हारा लिबास है उसकी कुछ हुदूद बता दी गई अब तुम क्या पहनते हो तुम पैंट शर्ट पहनते हो तुम शलवार कमीज पहनते हो तुम तोप पहनते हो ये तुम्हारा इख्तियार है तुम क्या खाते हो तुम बिरयानी खाते हो तुम कबाब खाते हो हलाल हराम की एक हदूद तुम्हें बता दी गई ज़िंदगी गुजारने के लिए बाकी सारी जो चीज़ें हैं वो मुबा की डेफिनेशन में आती हैं जिसमें दीन ने कोई कानून नहीं बनाया है शरीयत ने अब आप जहाज़ में बैठ के जाते हैं आप ये कार में बैठ के जाते हैं या आप घोड़े पर बैठ के जाते हैं अब हमारे यहाँ तो ऐसे भी लोग हैं ना कि जो ये बात कहते हैं कि जी चूँकि सुन्नत में सिर्फ घोड़ा और खच्चर ही मिलता है तो लिहाजा घोड़े और खच्चर पर ही हम सफ़र करेंगे दीन ने इस मामले में कोई पाबंदी नहीं लगाई इंसान के अंदर कि आप हवाई जहाज में सफर करें आप मोटरसाइकिल पर करें आप कार में करें आप जिस तरह से करें तो वो सारी की सारी चीज़ें यानी मुबाक के अंदर शामिल हो जाती हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक काम कई तरीके से किया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वितर नमाज जो है वो एक तरीके से नहीं पढ़ी आपने वितर नमाज तीन तरीकों से पढ़ी अब एक आदमी ये कहे कि नहीं जो मैं जिंदगी भर तरीके से पढ़कर आया हूं बस वही ठीक है बाकी किसी ने अगर दूसरे तरीके से नमाज पढ़ी तो मैं अपने आस्थी चढ़ा लूँ कि नहीं वजूम मेरा तो इन्होंने मेरी नमाज खराब कर दी हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद ने कहा कि नमाज से शैतान को चोरी ना करने दो हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद से रजी से चोरी क्या उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल ने एक काम को एक से ज़्यादा मरतबा तरीक़ों से किया और तुम इस पर ज़िद करो कि नहीं मिसाल के तौर पर नमाज पढ़ने के बाद नबी पाक सल्लम कभी सीधे तरफ मुँह कर कर दाए तरफ मुँह करके कर बैठते थे और कभी आप बाए तरफ मुँह कर कर भी बैठते थे कभी आपने रफे किया है कहीं आपने रफे नहीं किया है कहीं आपने ज़ोर से आमीन कही है और कहीं आपने ज़ोर से आमीन नहीं कही है लेकिन मैं इस पर ज़िद करूँ कि नहीं सीधे रुख ही बैठ कर इमाम को बैठना चाहिए और इमाम ने दूसरी तरफ बैठ गया तो उसने जो है वो बहुत बड़ा गुनाह कर दिया या किसी ने ज़ोर से आमीन कह दिया अब हमारे यहाँ मस्जिदों में पाकिस्तान में अगर आप आमीन ज़ोर से कह दें तो लोग इमाम जो है वो चीख इसलिए कि उस इमाम को हकीक़त मैं बताऊँ कि हमारे यहाँ को दीन की जो बेसिक तालीम है ना उस बेसिक तालीम का भी इम नहीं है इसलिए हमारे यहाँ मदरसों में रिवाज यही है ना लोगों को एक बिल्कुल माइंडसेट बनाया जाता है उस माइंडसेट से आप हटे दूसरी बात चीजें यह है कि वो चीजें जो दीन में अहम थी नहीं इन्हें अगर कोई को कर लेता है तो बहुत अच्छी है लेकिन हमने उन्हें अहम बना दिया मिसाल के तौर तो पर यह टोपी है इस टोपी को हमने इतना लाजिम कर दिया कि आप पाकिस्तान की मस्जिद में नमाज पढ़ रहे हैं तो पीछे से आगे कोई धप आपके सर के ऊपर रखेगा हालांकि इसकी कोई इतनी अहमियत नहीं है एक मतलब एक कल्चर है रिकमेंडेशन है सिंधियों के यहाँ चले जाएँ सिंधियों के यहाँ वो घर में अपने दाखिल नहीं होते जब तक कि वो सर पर अपने टोपी ना रखें ये एहतराम का एक तरीका है अगर कोई करता है तो बहुत अच्छी बात है उसे करना चाहिए लेकिन अगर कोई नहीं करता तो उसके बारे में आप ये कहें कि जी ये पहली सफ में खड़ा नहीं हो सकता ये इमाम के पीछे खड़ा नहीं हो सकता और ये गुनाह यानी दीन में यानी एक तो वो है ना बिद्दत एक वो है चीज़ें मतलब थी लेकिन इतनी अहम नहीं थी जितनी अहम हम उन्हें बना देते हैं और ये झगड़ों की बुनियाद बनती हैं झगड़ों की बुनियाद हमारे यहाँ बन जाती हैं अब मिसाल के तौर पर तरावी की नमाज़ है बेशुमार लोगों को मैंने देखा है कि वो तरावी की नमाज़ तो उनके लिए बड़ी अहम है लेकिन फ़र्ज नमाज जो है वो उनके लिए अहम नहीं है कुछ लोगों का आपने मैं एक शेख का एक वाक़ कहीं सुन रहा था कि बंदे ने नफिल रोज़ा रखा और नफिल रोज़ा रखने के बाद वो इतना थक गया वो कहने लगा कि भाई मेरे अंदर हिम्मत नहीं है कि मस्जिद जाके फ़र्ज पढ़ूँ तो शेख ने उससे कहा यार तुमने नफिल चीज़ के लिए अपने फ़र्ज के ऊपर कंप्रोमाइज़ कर रहे हो यानी जो चीज़ नफिल थी उसकी वजह से अब तुम कम्प्रोमाइज़ कर रहे हो अपने फ़र्ज के ऊपर तरावी के बारे में हज़रत उमर का कौल अब तरावी हमारे लिए फ़र्ज बन गई है और अगर कोई आदमी बीस रगत नहीं पड़ता है तो मैंने लोगों को झगड़ा करते हुए भी देखा है और लोग ये भी कहते हैं कि यार ये तो पता नहीं कैसा मुसलमान है सवाल करते हैं उनके बारे में हज़रत उमर हज़रत उमर ने उन्हीं के ज़माने में हुई है तरावी का रिवाज कभी मस्जिद में तरावी नहीं पड़ी हजरत उमर ने एक मरतबा भी मस्जिद में तरावी नहीं पढ़ी बल्कि हजरत उमर का ये कौल है कि जो सो रहा है इस वक्त वो उनसे बेहतर है कि जो इस वक्त मस्जिद में तरावी पड़ रहा है इसलिए कि वो उसके ओरिजिनल वक्त के ऊपर अपनी तरावी तरावी है क्या तरावी तहजद है तो जो सो रहा है वो अपने सही तहजद के वक्त पर उठेगा और अपनी तहजद को पढ़ेगा ये तो मुझ जैसे और आप जैसे कमज़ोर लोगों के लिए तरावी का निज़ाम बनाया गया कि या ये उठ नहीं सकते तहज के ऊपर तो अब कुछ ना कुछ तो इनके लिए इंतज़ाम किया जाए तो उनके लिए एक इंतज़ाम कर दिया गया एक मुतबादिल के तौर पर अब मिसाल के तौर पर वो नमाज़ें जो नबी करीम समात नफिल नमाजें जो जमात के साथ नहीं पढ़ी लोगों ने अब नफिल जमातनी शुरू कर दी मिसाल के तौर पर सलातुल्दुहा है जो चार अक़त पढ़ी जाती है मिडल ऑफ द यानी एक तो इशराक है जो आप सूरज के निकलने के फ़ौर बाद पढ़ लेते हैं दस मिनट के बाद दुहा है जो आप ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे के करीब पढ़ते हैं चार रखा जिसकी बड़ी फजीलत है लोग उसकी जना जमात शुरू कराते हैं वो नमाज़ें जिनकी जमात नबी करीम से साबित नहीं है उनकी जमत करना ये भी मतलब मना है अब इसमें आखिरी बात मैं आपसे करूँ जो पंच लाइन है पंच लाइन है कि एक है मुकाम निजात और मुकाम नजात का मैंने आपको बता दिए वो चीज़ें जो फ़र्ज़ हैं उनका करना वो चीज़ें जो हराम हैं उनसे बचना और एक है मुकाम दर्जात आपको अपने दर्जे बुलंद करने हैं एक है मुक़ाम निजात यानी आपने अगर फ़राइज पूरे कर लिए और आपने उन हराम चीज़ों से अपने आप को बचा लिया जिनसे हराम कहा गया है आपकी निजात हो गई आपका काम हो गया अब आप दर्जात अपने बुलंद करना चाहते हैं आप ये चाहते हैं कि आप जन्नत के अला तरीन जिस तरह हम यहाँ करते हैं अपनी अपग्रेडिंग होटल तो आप किसी मोटल सिक्स में भी आके रह जाएं लेकिन आपके अंदर नहीं मुझे तो सेवन स्टार होटल में रहना है भाई अपग्रेड करना है बेहतरीन तो मुकाम दर्जात फिर आप इन चीज़ों से हासिल करते हैं आप नफिल से सुन्नत से मकरू चीज़ों से भी इज्तनाब करने से लेकिन फ़र्ज को वाजे रखना है अच्छा मकर के मामले में भी और मुबाह के मामले में भी और सुन्नत के मामले में भी और मुस्तहब के मामले मुस्तहब भी हर अच्छा काम मुस्तहब है हर रिकमेंडेड का मुस्तहब है इसके मामले में दूसरों के बारे में जजमेंटल ना बने दूसरों के बारे में कमेंट ना करें दूसरों के बारे में ये ना सोचें कि ये शायद कम तकवे वाला है और मैं ज़्यादा तकवे वाला हूं। नहीं एक आदमी फ़र्ज नमाज पढ़ता है मस्जिद में चला जाता है उसने अपना काम पूरा कर दिया अब आप ये उससे तकादा करेंगे नहीं तुम्हें सुन्नतें भी पढ़ियाँ बैठ के पढ़नी चाहिए और तुम्हें ये भी करना चाहिए और तुम्हें टोपी भी पहनना चाहिए और तुम्हें अपना ख़ास हुलिया भी बनाना इसकी वजह से चीज़ें पेचीदा हुई और हम लोग मतलब बिल्कुल डिफरेंट डायरेक्शन में निकल गए दीन बोझल हो गया दीन हल्का था अब हम पाकिस्तान के अंदर ये जोर देते हैं सत्रह रकतें पढ़नी है तुम्हें ईशा की सत्रह रकतें ओ खुदा के बंदे एक आदमी जो थका हुआ थका आ रहा है पूरे दिन के काम के बाद अब अगर तुम उससे ये कहते हैं कि यार तुम चार रकत पढ़ लो फिर अब तुम्हारी हिम्मत के ऊपर है तुम्हारी हिम्मत कितनी है अगर हिम्मत है तुम्हारी तो पढ़ो लेकिन अब हमने वो सत्रह रकत के चक्कर में यह किया कि उसे चार रकत जो पढ़ सकता था ना उससे भी फारिग कर दिया बेचारे को कि वो हिम्मत ही नहीं करता ये दीन में गलत तरजीहात और दीन को बोझल बनाना तो मैंने बात को अपने यहां खत्म करता हूँ मैं कि फर्ज और सुन्नत का फर्क मुस्तहब का फर्क हराम और मकरू का फर्क और मुबाह बाकी जो भी ज़रूरतें हैं आपकी दुनिया के अंदर कि आपको कैसे रहना है आपको अपने क्या कै, कैसा क्या लिबास पहनना है कैसा मकान बनाना है कैसी गाड़ी है। में बैठना है इसमें दीन ने इंसान को आउटलाइन दी है कि यानी आप जो है वो फजूल खर्च भी ना हो आप कंजूस भी ना हो लेकिन दीन ने लोगों को उस हवाले से पाबंद नहीं किया है अल्लाह ते चीज़ों को करने की तोफीकता फरमाया बखुदा हमारा दीन बड़ा खूबसूरत है ये हम हैं कि हमने इस दीन को अपने लिए भी मुश्किल बना दिया और औरों के लिए भी मुश्किल बना दिया अब आप ये देखें ना ये छोटी छोटी चीज़ें हैं हमारे यहाँ है लोग लड़ रहे होते हैं इस बात के ऊपर कि इसने टोपी नहीं पहनी है इसने फलाना नहीं किया है इसने ये नहीं किया है उसने वो नहीं किया है और इबन कय्यम का ये कहना है रहमतुल्लाह अलैह कि ये हर आदमी के ऊपर लाजिम अपने ऊपर करना चाहिए कि जिंदगी में एक मरतबा जो अमल नबी पाक साथ से साबित हैं जिस जिस तरह आपने किए हैं उन्हें एक मरतबा जिंदगी में जरूर करें अगर आपने रफे किया है तो जिंदगी में एक मरतबा रफे करें अब अल्लाह के रसूल ने जोर से आमीन कहा है तो आप जोर से आमीन जरूर कहें नबी पाक से जो अमल साबित है जिंदगी में कोशिश अच्छा इससे आदमी का दिल कुशादा होता है आदमी के अंदर बड़ापन पैदा होता है दूसरे के लिए गुंजाइश निकलती है आदमी के दिल में तो आदमी मालूम करे यार अल्लाह के रसूल ने वो इस तरह भी बैठे थे नमाज़ यानी हमारे यहाँ बाद लोग एतराज करते हैं वो मैंने देखा कि इमाम अगर एक पैर उसका ऐसे हो और एक पैर दूसरा जो पैर इस तरह से हो ना हो तो लोग एतराज करते हैं हालाँकि बिल्कुल नबी पाक साहबित आप जिस तरीके से सहूलत से बैठ सकते हैं यानी आप दोनों पैरों को खड़ा करके बैठ सकते हैं आप दोनों पैरों को लिटा के बैठ सकते हैं इसमें गाय माया आप किसी भी तरीके से यानी इमाम मालिक से ये बात है कि वो एक पैर की ओर दूसरा पैर रख लेते थे यानी उसमें कोई खास पाबंदी नहीं है कि नहीं एक ही हुलिया है और एक ही कुलिया है और एक ही साचा है जब मैंने पढ़ा इसके बारे में कि मुख्तलिफ फकाह क्या बात कहते हैं तो आप आराम से जिस तरह आपको सहूलत है बैठने की आप उस तरह से यानी बैठिए आराम के साथ